ओहो, बारिश हो रही है। क्या तुम जानते हो बारिश में क्या करना है? ओह नो, इट्स रेनिंग। व्हाट डू वी डू ऑन अ रेनी डे? बारिश में हम पानी में खेल सकते हैं। वी कैन प्ले विथ वाटर ऑन अ रेनी डे। कैन यू से स्प्लैश? पानी में क्या तुम जानते हो क्या करना है? अरे रुको, वेट वेट वेट। बारिश में हम गाने भी गा सकते हैं। वी कैन सिंग सॉन्ग्स ऑन अ रेनी डे। कैन यू सिंग रेन रेन गो अवे विथ मी? बारिश में हम खेल सकते हैं और नए दोस्त बना सकते हैं। वी कैन प्ले एंड मेक न्यू फ्रेंड्स ऑन अ रेनी डे। कैन यू पॉइंट टू द फ्रेंड इन द पिक्चर? ओहो, क्या तुम जानते हो बारिश में क्या खाना है? ओह नो, व्हाट डू वी ईट ऑन अ रेनी डे? कैन यू से हॉट चॉकलेट? गर्मा गर्म चॉकलेट पीने का मजा। बारिश में हम कहानियां भी सुन सकते हैं। वी कैन लिसन टू स्टोरीज ऑन अ रेनी डे। कैन यू लिसन टू द स्टोरी ऑफ द रेनबो फिश? अरे रुको, वेट वेट वेट। बारिश में हम आर्ट भी बना सकते हैं। वी कैन मेक आर्ट ऑन अ रेनी डे। कैन यू मेक अ रेनबो विथ मी? बारिश का मजा लेने के लिए तैयार हो जाओ। लर्न अबाउट रेनी डे फन विद आवर क्यूट कार्टून फ्रेंड्स एंड सिंग अलोंग विद आवर कैची राइम्स एंड सॉन्ग्स। बारिश के दिन को और भी मजेदार बनाने के लिए हमारे साथ जुड़िए। कैन यू टीच योर मॉम एंड डैड अबाउट रेनी डे फन?